ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਮਦਰਾਸ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਮਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿੰਨਾ ਤਮਲੀ ਪੀੜੀ ਇਰੀਂਗ ਨੱਲਾ ਇਰੀਂਗ ਇਵੰ ਇੰਗਾ ਵਾਟੂ ਟੀ ਕੋਡ ਚਿੱਲੇ ਕੋਡ ਕਰੀਆ ਨਹੀਂ ਸਾਫ ਸਾਫ ਦਾ ਇਲਾ ਸਾਫਟਿਆ ਬਾਈ ਦੀ ਵੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਬੰਬੇ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਦੇਅਰ ਆਈ ਵਿਲ ਸਪੀਕ ਦਾ ਮਰਾਠੀ ਗੋੜ ਤੂੰ ਜਾਈ ਕੀ ਵੀਤੀ ਬੰਸਰੀ ਆਸ਼ਾ ਮਾਝੀ ਅਬੜੀ ਪੂਰੀ ਕਰੀ ਦਿਨ ਝਾਲੇ ਪੂਰੇ ਚਾਰ ਰੁਸ਼ ਲਾਸੀ ਮਾਝੀ ਵਾਰ ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਬਸਤੀ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਰਦੂ ਵੀ ਅੱਛਾ ਬੋਲ ਲੈਣਾ ਆਸ ਤਰਫ ਯਸ਼ਪਾਲ ਯਹਾਂ ਸਭ ਖਰੀਅਤ ਆਪ ਸਭ ਕੀ ਖਰੀਅਤ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਨੇਕ ਦਰ ਨੇਕ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਐਜ਼ ਆਈ ਬੋਰਨ ਇਨ ਵੈਸਟ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੇਲਮ ਵੀ ਕੇਮ ਓਵਰ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਇਨ 1947 ਵੈਨ ਬਾਈ ਕੇਮ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਮਾਈ ਫਾਦਰ ਵਾਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਓਨਲੀ 7 ਰੁਪੀਜ਼ ਇਨ ਦੇਅਰ ਪੋਕਿਟ After that, I was driving a cycle rickshaw. Baba ji, ki halat bane ajahe ki hun e rickshaw chalana pya kade tusi bankan de vich bahut vaddiyan postan te rahe ho. Nahi, this is the not thing. Kaam koi bhi chhota nahi hota. ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਇੰਨੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਿਵੇਂ ਬਸ ਉਹ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਥਾ ਕਿ ਤੁਮੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਤੇ ਜਬ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਾਰਡ ਆਇਆ ਨੰਬਰੋਂ ਕਾ ਤੋ ਉਸਮੇ ਲਿਖਾ ਹੁਆ ਥਾ ਕਿ ਯਸ਼ਪਾਲ ਪਾਸ ਦਾ ਮਿਡਲ ਸਟੈਂਡਰਡ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਵਿਦ 4 ਗ੍ਰੇਡ ਮਾਰਕ ਇਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਬਜੈਕਟ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਇਹ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾ ਕੇ ਕਿੰਨੇ ਕ ਕਮਾ ਲੈਨੇ ਹੋ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ तो मैं लोगों की सेवा में लगा हूँ मुझे पैसे के लिए कोई कमी नहीं है क्योंकि अगर कोई बोलता मेरे पास पैसे कम है या मेरे पास नहीं मैं बोलता बैठो कोई बात नहीं जहाँ आपने जाना मैं छोड़ के आऊँगा आपको तो जिनको सेवा की भावना जिनके अंदर है वो कहेंगे सेवा देश की जिंदगी बड़ी औखी गल्ला करनिया ढेर सिखलियां ने जिन्हें देश की सेवा में पैर पाया उन्हें लख मुसीबत चलिया ने मुसीबत चल के भी किसी के कम आना ह्यूमैनिटी है इंसानियत है ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਪੰਜਾਬੀ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀਰਪਾਲ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ ਪਟਿਆਲੇ ਦੇ ਛੋਟੀ ਬਾਰਾਂਦਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਲੰਘ ਰਹੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਿਖੇ ਜੋ ਕਿ ਆਟੋ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇਗੇ ਅਤੇ ਜਦ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਨਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਸਲੀ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਗਏ ਅਤੇ ਮਿਲਵਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਪੰਜਾਬੀ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਸੋ ਥੈਂਕਸ As I born in West Pakistan, Jhelum, we came over in India in 1947. When I came in India, my father was having only 7 rupees in their pocket. Up to 4 years, I spent my life like a woodcutter. And up to 4 years, I spent my time as labor. After that, I was driving a cycle rickshaw for 6 years. But sudden, I was preparing for matric at that time. But suddenly I enrolled in military in China aggression. After the military service with the help of the AGM Cochard State Bank of Patiala, I got the job and as gunman in State Bank of Patiala at Ropad. So after that I cleared my matric in 81 and I cleared the subordinate test of the banking. I became cashier in 81 and from Nandpur Sahib in 85 I come into Patiala in Chowk Fort branch. फर्दर आई प्रमोटेड एज हेड कैशियर इन 88 तो उसके बाद जैसा कि भाई चलैले मेरे को हेड कैशियर बना के भेजा उसके बाद फिर मैं दाउन कलां चला गया दाउन कलां से पुनरेड़ी चला गया पुनरेड़ी से चौक फोर्ट ब्रांच में आके मुझे VRS में मैंने रिटायरमेंट लिया उसके बाद फिर मैं ये ई रिक्शा ड्राइव कर रहा हूँ सो दिस इज द थिंग ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ ਅਜਿਹੇ ਕਿ ਹੁਣ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਣਾ ਪਿਆ ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਤੇ ਰਹੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਨੋਟ ਥਿੰਗ ਕੰਮ ਕੋਈ ਵੀ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੰਮ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸੇਵਾ ਹੈ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਐਸੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਿਸ ਕੋ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਲਦੋ ਆਈ ਐਮ ਸਫੀਸ਼ੀਐਂਟ ਫਰੋਮ ਆਲ ਦਾ ਸਾਈਡ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਜਬ ਤੱਕ ਸਰੀਰ ਚਲਤਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਸਰਵਿਸ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਏ तो मैं लोगों की सेवा में लगा हूँ मुझे पैसे के लिए कोई कमी नहीं है आई एम सफिशेंट जेकर गल कर लिए परिवार दे विच कौन कौन है
एट प्रेजेंट मैं मेरी वाइफ सॉरी मैं मेरी बेटी मेरा बेटा पोता नू इन्ना क मेरा परिवार है और एक मेरा जवाई है जो कि मैं घर जवाई रखिया है। मेरी बेटी अदरवाइज प्लस टू है लेकिन वो थोड़ी जी साधारण है तो इस करके मैं घर जवाई नू अपने जवाई नू घर जवाई रखिया होया है। जिंदगी तो खुश होंगे भी जेडी जिंदगी खुश बहुत ज़्यादा खुश मेरी 80 साल की उम्र है मेरे शरीर च कोई रोग नहीं है क्यों मैं 10 साल तक वेट लिफ्टिंग करी है 10 साल मैं रैसलिंग करी है 4 साल मैं बॉक्सिंग खेडी है मिलिट्री के 8 साल तक OTS ऑफिसर ट्रेनिंग सेंटर में मैं PT इंस्ट्रक्टर लेफ्टिनेंट रहा इस करके फिजिकल फिटनेस मेरी बिल्कुल ठीक ठाक है। ते एक जिहड़ी तुसीं फराटेदार इंग्लिश बोलदे होगे उहनू सुन के हर कोई हैरान रह जूगा कि इन्नी बजुर्ग अवस्था दे विच कोई भी बजुर्ग इन्नी फराटेदार इंग्लिश नहीं बोल सकता ते अज दे समें दे विच बहुत आईलैट्स सेंटर खुल गए हैगे PT सेंटर खुल गए हैगे ते बच्चों नू बहुत इंग्लिश दीआं ट्रेनिंग्स दित्तीआं जांदीआं ने ते जे पिछले समें की गल कर लईए तां लोकां नू इन्नी इंग्लिश नहीं सी आउंदी हुंदी फिर तुहानू इन्नी इंग्लिश किवें इन्नी इंग्लिश दी जानकारी किवें दिस इज़ द थिंग व्हेन आई वाज रीडिंग इन मैट्रिक मास्टर दविंदर सिंह चैलेंज मी कि यू विल नॉट पास इन द इंग्लिश सब्जेक्ट आई फील इट सो आई बहुत मेहनत करी मैंने अंग्रेजी में मैंने इतना दिलचस्पी ली कि मैं कोई भी सड़क के ऊपर गिरा हुआ कागज भी मिलता था अंग्रेजी में तो मैं वो भी उठा लेता था उसके मीनिंग निकाल के फिर मैं पंजाबी में करके मास्टरों से पूछ के पढ़े लिखे आदमियों से तो फिर मैं उसको पढ़ता था मुझे बड़ा शौक था। कुछ मिलिट्री में जाने से मैं लेफ्टिनेंटों के साथ 8 साल तक रहा हूँ आप जानते हैं जैसी सोसाइटी होती है फिर वैसा ही होता है हिसाब किताब तो मेरा इंग्लिश बोलने में बड़ा इंटरेस्ट है। मतलब कोई पर्सनल ट्रेनिंग नहीं ली है कि तो मैंने कोई पर्सनल ट्रेनिंग नहीं ली बस मास्टर ने चैलेंज किया था कि तुम्हें पास नहीं हो सकते लेकिन मैंने मिडल में इंग्लिश सब्जेक्ट कैसे पास किया हंसने वाली बात है मैंने एक किताब ली जिसको बोलते हैं स्वेन पॉकेट बुक 25 पैसे की और मैं मसान घाट में चला गया वहाँ जाके जहाँ मुर्दे फूकते हो किताब रख के मैंने कहा हे ईश्वर अल्लाह कि अगर तुम मेरी मदद करो तो मैं तुम्हारा आभारी होऊंगा। वो किताब मैंने खोल के कहा जो भी ऐसा लेटर स्टोरी मैं निकालूं वही निकल जाए मैंने वो निकाल लिए निकाल के मैंने उनकी कॉपी करी है सच्ची बात ये है टेस्ट में और मैंने क्लियर मैट्रिक किया जब मैं मिडल किया जब मेरे पास कार्ड आया नंबरों का तो उसमें लिखा हुआ था कि यशपाल पास द मिडिल स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन विद 4 grade marks इन इंग्लिश सब्जेक्ट एंड आई वॉज वेरी हैप्पी एट दिस थिंग कि मास्टर का चैलेंज भी मेरे लिए कुछ मास्टर को जब मैंने दिखाया तो मास्टर भी हैरान हो गया बस तब से मुझे इंग्लिश बोलने का इंग्लिश सीखने का दूसरों को भी इंग्लिश पढ़ाने का बड़ा शौक है। जेकर गल कर लिए ई रिक्शा चला के किन्ने का कमा लेने हो शाम तक ये समझो मैं 18,000 रुपये महीने का कमा लेता हूँ। ते फिर परिवार वाले ये गल नहीं कहंदे हैगे कि तुसी क्यों ई रिक्शा चलाने होंगे जे मतलब पैसे दी कोई इन्नी कमी नहीं है खास भी ठीक है रब दा दित्ता ठीक बहुत हैगा ते तुसी क्यों चलाने हो ई रिक्शा कहते हैं लेकिन मैं कहता हूँ जब तक शरीर चलता है इसको चलाना चाहिए क्योंकि घर सारा दिन बैठ के भी आदमी बोर हो जाता है तो 4 आदमियों से मिलता है किसी से कोई अच्छी बात सीखता है तो ये सारी ज़िंदगी इंसान सीखता रहता है कुछ ना कुछ और सीखना चाहिए। दुनिया ने जो कुछ मुझे दिया हवादिश तजर्बात हवादिश के बदले वही कुछ दुनिया को लौटा रहा हूँ मैं। ते जेकर गल कर लिए काम तुसी होर भी कर सकते सी पर तुसी ई रिक्शा चलाने बारे ही किवें सोचे? हाँ मुझे ये डाई का काम आता है मुझे साइकिलों की रिपेयर का काम आता है लेकिन ये है कि मैं खुश हूँ इस काम में लोगों की सेवा में मेरे को बड़ा आनंद मिलता है पैसों का मेरे लिए कोई वैल्यू नहीं है क्योंकि अगर कोई बोलता मेरे पास पैसे कम है या मेरे पास नहीं मैं बोलता बैठो कोई बात नहीं यहाँ आपने जाना मैं छोड़ के आऊँगा आपको। उन्होंने नौजवानों को की कहना चाहोगे जेडे आजकल कम करके खुश नहीं है बस सिर्फ उन्होंने पैसे चाहिए है जा ऐशो आराम चाहिए है जा फिर वो जे आप गल कर लिए भी ई रिक्शा जा फिर कोई होर छोटा काम करने कह देंगे ने यह तो कम साढ़े स्टैंडर्ड का ही नहीं असं तो यह कम करेंगे ही नहीं। एक्चुअल नथिंग इज गुड आर बैड इन द वर्ल्ड द थिंकिंग इज सो इट इज डिपेंड ऑन द थिंकिंग ऑफ द पर्सन तो जिनको सेवा की भावना जिनके अंदर है वो कहना सेवा देश की जिंदगी बड़ी औखी गल कर ढेर सिखलिया ने जिन्हें देश की सेवा विच पैर पाया उन्हें लख मुसीबत चलिया ने मुसीबत चल के भी किसी के कम आना ह्यूमैनिटी है इंसानियत है।
मैं दसदा कि ये बाबा जी जो ई रिक्शा चलाते हैं ये सिर्फ कल्ले इंग्लिश के मास्टर नहीं है सगों इन्हों होर भी बहुत सारिया लैंग्वेजेस आदियां ने गियाँ वो भी इन्हों तो जान देंगे। बाबा जी दसो थोनू होर कि भाषावं आदियां ने जिमें कि मैं मद्रास जावगा तो मैं तमिल गल करा जन्ना तमड़ी पीढ़ी रिंग है नल्ला रिंग हिंगा वाटू टी कुड़ चिल्ला कुड़ करी नहीं सप सपता इला सपटिया उंगा वंडी वरदा नहीं पुरा अच्छा बाजार पोया अच्छा जनक पेंड உனக்கு பூட் வேண்டுமா உனக்கு பேர் அந்தா நீங்கள வீட்டிங்களா நீ என்ன சொல்லுச்சு அந்த வேலை சொல்லி தெரியல சுவாமி திஸ் இஸ் த தமிழ் கீ கே ஹா துசினே தமிழ் கே ஆ ஹோர் பாய் சார் துமாரா கியா ஹால் ஹை ठीक ठाक हो आओ बैठो चाय पियो नहीं मैं पी के आया हूँ खाना खाओ नहीं मैंने खाना खाया हुआ कहाँ जा रहे हो बाजार जा रहा हूँ क्या जरूरत है बूट लेने जा रहा हूँ वो देखो परे हट जाओ वो गाड़ी आ रही है आपका नाम क्या है आपका गाँव कौन सा है आप क्या बोल रहे हो मेरी समझ में नहीं आता ते होर केड़ियां भाषावां भाई जी अगर मैं बॉम्बे जावांगा तो देयर आई विल स्पीक द मराठी हाँ गोड़ तू जाई की वीती बंसरी आशा माझी एवड़ी पूरी करी दिन झाले पूरे चार रुष लासी माझी वार आता दादा तमी काय सोल तू माझा डोका माधे गुस्ता नाई अगर मैं कहीं यूपी साइड में जाऊंगा तो वहाँ मैं भोजपुरी में ही बात करूंगा। अब बैठा है मरवा का हाल बार उठिया उठिया खाई ला है रिहाड़ी लगल बा बाल बचवा कैसन हो गड़ुआ ठीक बा तो हार खेती बाड़ी कैसे चल हो जे किधरे मैं मुसलमाना दी बस्ती चला जावा तो मैं उर्दू भी अच्छा बोल लेना आज तरफ यशपाल यहाँ सब खरियत आप सब की खरियत अल्लाह से नेक दर नेक चाहता हूँ दिगर वाल यह ख़त आपका मिला हलास से अगवाई हुई यंगा साहबा को गाड़ी से रवाना कर दिया है आज तरफ यशपाल मैं यशपाल हूँ मुझे आपका खत मिला मुझे हालात मालूम हुए ते ए भाषा मा इन्निया सिखण दा सबब किवें बणिया बस शौक है जी शौकिया जिथे भी किधरे गए मैं शौकिया भाषा सिखिया बंदा सब कुछ कर सकता है अनंत कलावां दा मालिक है बंदा जिन्निया कलावां अपनियां जागृत कर ए गॉड गिफ्ट है जितनिया कलावां इंसान अपनियां जागृत कर लैंदा है वो उतने ही महार हो जाता है होर भी भाषावां सीखण दा दिल दे विच चाहे हाँ व्हेनेवर आई विल गो टू आई मीन टू से जस्ट बोलते हैं कि वृंदावन वगैरह देयर आई विल स्पीक संस्कृत तो रतंज सत्यं चा भी धा तत्सद जाय ततो रात्र जाय तत्ता समुद्र नवा ओम समुद्रा धर्मा दी विश्व मस्तो वसी जायता सूर्यचंद्र मयूधाता यथा पूर्व कल्प्य ध्वज पृथ्वी चांतरिक्ष मथो स्वाहा दक्षिण दिगिंद्रधिपति रक्षितो रक्षिता ए देव नमो दिपति देव नमो ए भी वस्तु यो स्वंत यम विस्मस्तम भोजम भय तो ये शौक है अपने अपने शौक है किसी को जमीन इकट्ठा करने का शौक है किसी को पैसा इकट्ठे करने का किसी को सोना इकट्ठा करने मेरा ये है दुनिया से जो कुछ मैं तजर्बा हासिल किया है मैं लोगों को दूँ वो तजर्बा ताकि लोग भी मेरी तरह सबकी सेवा करने में दिलचस्पी ले में और की शौक है बाबा जी नो बस शौक यही है कि ज़रूरतमंदों की ज़रूरतें पूरी करना देखिया तुसी ए बाबा जसपाल सिंह जी दा टैलेंट कि यह ई रिक्शा चलाउंदे ने गे वो भी लोकां दी सेवा जां फिर शौक नू ई रिक्शा चलाउंदे ने अते इन्हां नू सिर्फ अंग्रेजी ही नहीं अंग्रेजी दे नाल नाल होर भी बहुत सारियां भाषावां ने जो आउंदियां ने गियां इह इक उन्हां नौजवानां दे मूँह ते करारी चपेड़ है जिहड़े थक हार के बैठ जांदे ने जां फिर मेहनत करन नू अपना कर्म नहीं समझदे सगों इह चाहुंदे ने कि सानू सब कुछ कीता कराया मिल जावे अजिहियां होर वीडियोज़ दे लई तुसी जुड़े रहो एनआरआई पंजाबी टीवी के नाल।